अस्सलामुअलैकुम गाइस, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर द पेट हाउस पर। और हम आ गए हैं अपनी छत पर। जैसे कि आपको पता है, हम कबूतरों को लसका पाउडर मिलाकर खिला रहे हैं पानी में। और ये हमारी कबूतरी जो बीमार हो रही थी, तो इसको हम एंटीबायोटिक जो दवाइयाँ हैं हम इसको वो दे रहे हैं, उससे पहले से बेहतर है। आप हमारे कबूतरों की कंडीशन देख ही सकते हैं। और ये सब ब्रीडिंग पर हैं। ये हमारे कबूतर हैं, काफ़ी बढ़िया हैं। और ये कबूतरी है जो इसने अंडे गेट पर ही दे दिए गाइस। आज का वीडियो हम यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नई वीडियो।